अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम कहता हूँ आपको इस यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए लाया हूँ। अभी मैं काम कर रहा था तो उसी में मुझे पॉइंट मिला जो कि मेरे साथ हुआ, तो वही आप लोगों के साथ भी प्रॉब्लम होती होगी कि जब हम ज़्यादा सोल्डिंग वाले पॉइंट छोटे छोटे फॉन्ट्स बनाते हैं, हम जब भी हम छोटे छोटे साइन पे काम करते हैं तो उसमें ये होता है कि अक्सर होता है कि टांके जो लगाते हुए ना, ये जो सोल्डिंग हम कर रहे होते हैं, कोई ना कोई ऐसा पॉइंट शॉर्ट रह जाता है जिसकी वजह से पूरे का पूरा साइन बोर्ड जो है वो ऑन नहीं होता। तो उसके हवाले से आप लोगों को गाइड करने जा रहा हूँ। और वीडियो बहुत ज़बरदस्त है उन लोगों के लिए जो लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं या कर चुके हैं, तो उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदा होगा। अभी जैसा कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये अडाप्टर इसका ऑन है, लेकिन मैं जैसे ही तार लगाता हूँ तो साइन बोर्ड ऑन नहीं हो रहा। ज़्यादा देर नहीं लगाऊंगा क्योंकि मुझे पता चल गया कि इसमें शॉर्टेज है, ये ऑन नहीं हो रहा। अभी इसी वायर पे ही मैं दूसरा साइन ऑन करके दिखाता हूँ आप लोगों को। जैसा कि ये इसकी मैं वायर लगाता हूँ तो ये जो है ना, ये ऑन हो रहा है, इसका मतलब अडाप्टर हमारा ठीक है। लेकिन वायर हिल रही है थोड़ी क्योंकि ग्रिप नहीं लगा हुआ। ये देखें, अडाप्टर ऑन है लेकिन हमारा ये जो साइन है ये ऑन नहीं हो रहा। तो इसके लिए हमने क्या करना है, काफ़ी चीज़ें होती हैं। एक तो हम ये कि बार बार इनको तमाम जो है कनेक्शन किए हुए हैं इनको हम चेक कर लेते होते हैं, लेकिन वो मैं चेक कर चुका हूँ, मुझे ट्रेस नहीं हो सका क्योंकि कोई बारीक सा बर होगा कहीं सोल्डिंग का, या कोई भी वजह ऐसी हो सकती है जिसकी वजह से ये शॉर्टेज आई हो। उसका तरीकाकार क्या है कि हमने करना ये है कि सबसे पहले हमारे पास बड़े वाली कोई 12 वोल्ट की सप्लाई होनी चाहिए। जैसे कि ये डेल की पड़ी हुई है, ये तकरीबन एम्पेयर्स ज़्यादा हो तो कोई हर्ज नहीं होता, वोल्ट 12 ही होने चाहिए। जैसा कि इस पे आप देख सकते हैं, ये 12 वोल्ट और 18 एम्पेयर सप्लाई है। यहाँ पे कहीं लिखा होगा तो बहरहाल ये 18 एम्पेयर की है। इसमें कोई भी एम्पेयर, चाहे 50 एम्पेयर्स वाली बैटरी भी आप ले लेना तो वो भी आपको काम दे जाएगी। और इसमें अभी जो मैं बैटरी पे ही आपको करके दिखा देता हूँ, चलें आप लोगों को डाउट ना रहे इसमें, क्योंकि ये देखें, ये 12 वोल्ट यहाँ पे अगर आप लोगों को नज़र आ जाए और ये 18 एम्पेयर है, ठीक है। इस पे भी हम कर सकते हैं, लेकिन अभी इसकी मैंने वायर्स नहीं लगाई हुई थी आउटपुट जिस पे मैं ये इसको शॉर्ट सर्किट करूँ, तो इसलिए फिर बेहतर यही है कि हम इसको जो है बैटरी के ज़रिए कर लेते हैं। ये एक मेरे पास टूल की बैटरी है, ये भी 12 वोल्ट होती है। ये देखें 12 वोल्ट, और एम्पेयर्स तो इस पर कम लिखे होते हैं लेकिन इसकी स्टोरेज अच्छी होती है तो इसलिए ये काम दे जाएगी। और यहाँ पे अभी मुझे कोई वायर लेना होगा जिसके ज़रिए मैं कनेक्शन करूँगा इसके साथ, ठीक है। अभी आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि ये देखें, अभी हम पिन लगा रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा। ये उतार दी मैंने। अब मैं ये बैटरी लगाऊंगा। बैटरी पे सबसे पहले हमने क्या करना है कि एक तरफ से शुरू होंगे, हल्का सा करंट देना है, ज़्यादा देर नहीं देना ताकि ये वायर गर्म होकर ख़राब ना हो जाए। तो ये सिर्फ टेस्ट के तौर पे होता है कि हमें पता चल जाए कि शॉर्टेज कहाँ है। जब हम उस पॉइंट के बिल्कुल करीब करंट देंगे, ज़्यादा एम्पेयर्स का, वोल्ट सिर्फ 12 ही होंगे, तो ये जो है बोर्ड जो है ये उसी वक्त कट ऑफ हो जाएगा जो शॉर्टेज है इसकी, और ये ऑन हो जाएगा। अभी सपोज़ मैं यहाँ पे करंट दे के दिखाता हूँ आप लोगों को, और यहाँ पे अगर ये बोर्ड नहीं ऑन होता तो ये मैं हल्का सा, ये देखें, ये इतना ऑन हुआ है। इसका मतलब ये कि यहाँ पे शॉर्टेज नहीं है, शॉर्टेज इस साइड पे, ये साइड नहीं ऑन हुई। ये बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस हो रहा है आप लोगों के सामने कि ये देखें, ये मैंने ऑन किया, सिर्फ इतना ऑन हुआ, बाकी नहीं ऑन हुआ। यहाँ से हमें अंदाज़ा हो गया कि शॉर्टेज आगे है। अब मैंने ज़्यादा देर नहीं लगाया क्योंकि जहाँ पे शॉर्टेज है तो ये फिर वायर गर्म होनी थी ना। अब मैं आगे ले आता हूँ इसे, यहाँ पे लेके आऊँगा तो अंदाज़ा हो जाएगा हमें। ये देखें, ये शॉर्ट हो रहा है लेकिन हल्का सा ग्लो किया ब्लू नीचे, बट नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। तो इसके साथ ही फिर हम मज़ीद आगे चले जाएंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि लाइट्स ऑन होंगी, क्योंकि जैसे जैसे शॉर्टेज आगे करीब होती जा रही है तो ये लाइट्स ऑन नहीं होंगी। वो हम दूर थे इसलिए लाइट्स ऑन हो गई। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे आके मैं लगाता हूँ, ये देखें, यहाँ पे भी नहीं ऑन हुआ। अब हम इस पॉइंट के करीब यहाँ पे तकरीबन ले आते हैं। यहाँ पे आके जब हम शॉर्टेज करेंगे तो हमें अंदाज़ा होगा कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये देखें, और यहाँ से हल्का सा स्मोक भी निकला है, यानी कि शॉर्टेज हमारी यहीं पे कहीं पे थी, और यहाँ से हल्का सा स्मोक भी हुआ लेकिन शॉर्टेज डिस्कनेक्ट हो गई। तो ये जो एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, काफ़ी कह लें कि हेल्पफुल साबित होगा। आप लोगों को खपना खपाना नहीं पड़ेगा। अब मैं यही पिन लगाऊंगा और ये देखें, ये हमारी शॉर्टेज
دور ہو گئی اور ہمارا کام پرفیکٹ ہو گیا. تو ہے نا یہ بڑے کام کی چیز, کیونکہ نیون سائنس کا جو کام لوگ کر رہے ہیں چاہے پروفیشنل بھی ہو, اب ہمیں اتنا عرصہ ہو گیا ہے, لیکن کئی دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہلکا سا بر رہ گیا ہو, کوئی وائر باریک سی آپس میں شارٹیج رہ گئی ہو, تو اس طرح سے پھر پورا سائن بورڈ آن نہیں ہوتا. آپ لوگوں کے سامنے جیسا کہ ہم نے اسے آن کر لیا, بہت ہی کم ٹائم میں, زیادہ سرچنگ نہیں کرنی پڑی, سارے پوائنٹس کو ہم دیکھتے, سارا کچھ کرتے تو مشکل ہو جاتا. ہاں اگر آپ کی شارٹیج جو ہے زیادہ اسٹرانگ ہے تو پھر آپ کو ویسے بھی دیکھنے میں نظر آ جائے گی کہ ٹانکے آپس میں جڑے ہوئے ہیں, تو اس سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے. لیکن وہ جو ہے وہ پھر اس طرح سے شارٹیج ہم دیں گے تو اس سے نہیں ریموو ہو رہی, تو پھر یقیناً آپ کو وہ پوائنٹ ڈھونڈنا ہوگا. لیکن آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ شارٹیج کس پوائنٹ کے قریب ہے, وہاں پہ اسپارک زیادہ ہو رہا ہوگا, دور لے کے جائیں گے تو اسپارک کم ہو رہا ہوگا, تو اندازہ ہو جائے گا کہ اتنے ایریا میں آپ کی شارٹیج بورڈ میں ہے. تو باقی ویڈیوز بھی دیکھ لیں جس میں سائنس کی وائرنگ کے حوالے سے, نیون لائٹ لگانے کے حوالے سے ساری ویڈیوز میں نے پلے لسٹ بنا دی ہے چینل پہ, اس کو بھی دیکھیں, سیکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.